चलो शुक्र है फुटपाथ तो क्लियर होंगे ना। ओए होए होए, क्या प्यारी स्पीड है। एक तरफ से उठा के दूसरी तरफ फेंक देंगे। हाँ ज़ाहिर है बर्फ इधर उधर ही कर रहे हैं क्योंकि फुटपाथ बस क्लियर बस करने हैं फुटपाथ इन्होंने। क्लियर करने हैं ना, फुटपाथ पे तो गुजरने की जगह भी नहीं है। वाह, इसको चाहिए मेल्ट करके पानी फेंके उधर, है ना। और नहीं है मेल्ट वो देखो और दूर जा रहा है। वो जो स्पीड तेज की है ना उसने, हाँ उसकी थ्रो ज़्यादा की है। अच्छा किया उस तरफ जाए। पर है कितनी मज़े की मशीन है यार। हाँ वेरी नाइस।